चलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पास एक यूनिट आया है होम पावर यूनिट्रॉन का। ये मॉडल है इसको हमारे पास फॉल्ट जो आया वो था 0 और 09। 0 जो है वो इसकी टोटली पावर की तरफ से दोनों पावर्स 3205 और 740 ये दोनों साइड से ब्लास्ट थी। और इसका जो आईसी है 3525 ये कैपेसिटर थे ब्लास्ट हुए हुए। और ये पावर सप्लाई के अंदर ये 47 63 वोल्ट का कैपेसिटर ये ख़राब थे। और इसकी ड्राइव जो है, ड्राइव की रेजिस्टेंस ये वाली डायोड ये सारी चीज़ें चेंज हुई हैं, यानी शॉर्ट सर्किट लंबा था। 740 की ड्राइव जो हमने सारी चेक की है, तो इसको हमने चेंज किया है 3205 और 740। ठीक है, ये सारे रेजिस्टेंस और कैपेसिटर हमने चेंज किए हैं। ये वाला जो यूनिट हमने ओके किया है होम पावर का, अब इसकी हम टेस्टिंग करवा रहे हैं। आपको बैटरी के साथ तारे हमने लगा दी हैं, तो हम इसका पावर बटन ऑन करते हैं। ये यूपीएस ऑन हो गया और इसके ऊपर हम 200 वाट का लोड डालेंगे। आपको लोड डाल के चेक करवाते हैं। ये इसके ऊपर हमने 200 वाट का लोड डाल दिया। अब इसको हम चार्जिंग चेक करते हैं, वापडा से इसकी चार्जिंग। कि हमने वापडा लगाई है, ये देखिए वापडा डिस्प्ले कर रहा है। अब ये मेन पे शिफ्ट हुआ है और साथ में चार्जिंग ये बैटरी के सेल शो कर रहा है। तो ये सिस्टम हमारा बिल्कुल परफेक्ट ओके हो चुका है। ओके, मेहरबानी, शुक्रिया। दोस्तों, जो यूपीएस ठीक करते हैं उनके लिए एक मशवरा है कि जब भी आपके पास 09 का फॉल्ट आए तो 740 साइड जो है ज़्यादातर इसका फॉल्ट आता है। 704 वाली साइड 09 का फॉल्ट है। वो आउटपुट 220 वोल्ट जो निकालता है उसके तरफ शॉर्ट सर्किट शो होता है, जिसकी वजह से ये 09 बार बार आ रहा है। चार्जिंग सेक्शन कहलाता है ये वाला हिस्सा।